القاسم المعافي والغالب القادر المقادر مر اللہ مجلس عذاب و منظور و مقبول فرما مر اللہ جتنے مومنین مومنات تشریف دینیں اجر عظیم عطا فرما قدم قدم دے بدلے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما مر اللہ جتنے مومنین مومنات نے تماس سے دعا کی تھی انہوں نے دعائیں مستجاب فرما بار الہ بالخصوص سید محمد علی شاہ کو اولاد نرینہ صالحہ عطا فرما پیر نصیر الحسن شاہ امام حسین علیہ السلام دی ڈبل نوکری دینے ہوں اپنے جہاد ہوتے البتہ کوئی نہیں میرا اللہ انہوں کو صحت کاملہ واجب عطا فرما باقی مومنین میرے ذمہ دعائیں لائی ہیں بندہ نہ بھولو جی مطلب انہوں نے دلی تک راز گیا اس سے بندہ نہ چاہیے خدا بند متعال علی ممبذات صدور سید محمد نواز شاہ سید مرشد محمد نواز شاہ انہوں کی اہلیہ پیر غلام نواز شاہ امام حسین علیہ السلام کی عرصہ دراز کو نوکری دے دے مریض میرے اللہ نے صحت کام لو آج لاتا بار یا بس کا محمد و اہل بیت محمد ایک مومن نے دور کو پیغام دیتا ہے مظلوم کربلا دی مجلس کے وچ دعا دا میرے اللہ عرفان حیدر کو اور انہوں نے دوست احمد علی کو میرا اللہ ترقیاں نصیب فرما دشمنہ دے شرط محفوظ و معمول فرما بارے لا جتنے آئے بیٹھے میرا اللہ تیری ذات علیم و بذات صدور حاجتہ رکھ دیں دعائیں رکھ دیں مشکلات رکھ دیں میرا اللہ دعائیں قبول فرما حاجتہ روا فرما مشکلات آسان فرما پورا شوق زمانہ میرا اللہ مظلوم کربلا دے عزادار دنیا دے جیڑے کھونے دے نیچے عزاداری منہ دے پہنے دے عزت مال جان ناموس کی آپ محافظت فرما اور اللہ جڑے مومنین عزاداری دے برپائی دے وچ محنت کرن خرچ و اخراجات کرن اپنی نیندراں قربان کرن مال قربان کرن ایک ایک بندے دے گالی دے گو لوگاں دے اخلاق دے گو سفر کرن اور اللہ انہوں کو اجر عظیم عطا فرما انہوں کو کہندہ محتاج ہے فرما بار الہ بسر کا محمد و اہل بیت محمد اس صفِ آزاد حقیقی وارث امام زمان علیہ السلام کا ظہور چاند فرما انہوں نے قلب مقدس و صالح راضی خود فرما شب عاشور اوکھی رات امام زمان علیہ السلام دے واسطے دعائیں دی قبولیت واسطے ان دے دل دی تسلی واسطے باواز بلند صلوات اللہ اللہ دی ذات کو جزائے خیر عطا فرمائے جتنے جتنے مومنین بیماری بے اولاد ہیں بیماران دی صحیابی واسطے بے اولاد ہیں دی جھولیاں دی عبادی واسطے باواز بلند صلوات پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین صلاۃ و سلام سیدنا و نبینا و شفیع ذنوبنا و طبیب نفوسنا ابی القاسم محمد و علی اہل بیته الطیبین الطاہرین الذين أذهب الله عنهم الرجز وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال المعصوم عليه السلام إن للحسين حرارة في قلوب المؤمنين بلند آواز میں صلوات اللہ علیہ وسلم اللہ ذات ہو خیر عطا فرمائے اگر ناراض نہ تھی وہ تو جڑے انداز تو سب بیٹھے ہوئے
एक मजलिस का माहौल जो मुनासिब नहीं लगता जैसे पिछू बैठे हुए चाहे उतनी तशरीफ ही ना हो खाली जहाँ बोल कर गिनो अगलिया सफा के सवाब ज्यादा होगा ना एक सोने अंदाज बस पढ़ने वाले आसानी थी रही है सलवात पढ़ो बुला एक बार वाली बुला सलवात दह मुहर्रम की रात है नौ रात नौकरी दी ने मैं उन्हें करबला दी और आज की रात जी मुख्तलिफ है मेरी राती को मजलूम है करबला की आजादारी मुहर्रम आंद है हर रात शुरू थी जाती है सियाह परचा ताजी ये आजादारी आसमाना से भी मनाई गई उत्साह क्या हो रहा है इतना ताजी है परचम आसमाना से की आजादारी होगी खुदा मुताल अपने अर्श के नाल मजलूम करबला तो खून आलूद कुर्ता पहली मुहर्रम को आवेदन कर और मलाइका दे हुसैन की आजादारी से शुरू थी इतनी आजादारी शुरू लजीजा नौकरी तुरी कबूल फरमावे आज दह की रात है इतना दह मुहर्रम की रात पहली हराती की निस्बत थोड़ा माहौल मुख्तलिफ है छबियां मौजूद हैं जेडे बंदे पूरा दहाका नहीं आ सके दिन की मजलिस सुनते हैं कम कार है अज उन्हें कोशिश की है जो अस मजलिस में शरीक थे इन वैसे तो माहौल जरा मुख्तलिफ है करबला दे विच माहौल मुख्तलिफ है किवें इं वास्ते जो नौ दी दीगर को शिमिर के कदम करबला दे विच आए ओ जालिम आ गए जिन्हें दीन का काबा ढामने उमर साद कोशिश करेंदा रहे तो कई तरीके मजलूम करबला दे खून दे विच अपने हाथ रंगीन न करा अज दीगर जो शिमर लैटर गिर के आया उनके उबैदुल्ला की तरफ लिखा होया उमर साद एक काम कर वगरना इस फौज की कमान शिमर को संभाल ले और शिमर के वास्ते हुक्म है उमर साद का सर कलम करके मैं भेज ये उमर साद ने पढ़े और रे की जगीर हथ चु वजन लगी है शिमर को अदम तेको अपने मकसद से कामयाब न थी आप मुहर्रम कड़ी अहम गल मैं कोशिश की शुरू की मजालिस वाकियात जो नाम सुने हाँ करबला वरूप तक मैं पढ़े बाद शहादत बदे तो दिल अगर मैं शहादत का जिक्र करा तो शिमर मलून कलाबिया खानदान आई तो अरब कबीलों को भी अहमियत देने मौला अब्बास की वालदा भी उस खानदान की आई ए उबैदुल्ला को अमाननामा लिखाई होता है मौला अब्बास के वास्ते और आके करबला के मैदान हकला मारिया ने किथा हो मेरी भैन के बच्चे ठीक है कबीले दें तो मौला अब्बास ने इसकी गल के उत्ते कोई जवाब नहीं दिता पता है जो मैं खुशी लेना नहीं गए वफादार भरा है मजलूम करबला फरमाया अब्बास वन सोना उसकी गल के आ जेले मौला गए लेके अगर थोड़े वास्ते अमान नामा लिखवा गिना आ अली दे पुत्र का साथ छोड़ो थोड़े वास्ते अमान नामा लिखवा गिना तो मौला अब्बास ने उनका नाम ही अपनी जबान त नहीं आया नहीं आता फरमैन तबत या दाग या अदू अल्लाह अल्लाह का दुश्मन तेरे हाथ त्रुट पवे मैं तेरे उत्ते लानत करें ना तेरे अमान नामे दे उत्ते लानत करें मेरे वास्ते अमान नामा गिने ते बतूल दा पुत्र मेरे वास्ते अमान नामे गिने
इन्हें प्रोग्राम है जुमला करें लेकिन मेरे इमाम ने मौला अब्बास को भेजा और मोहलत मंगी ने इसरार दी। मोहलत मंगी ने फरमाया ने मैं त्रै काम बहुत पसंद करें नमाज अस्तगफार और कुरान की तिलावत। इन्हें त्रै कामों के वास्ते मजलूम करबला ने इसरार दी मोहलत। ये हैं किताबों के जिक्र जड़ी शायद जिक्र कोई नहीं तो बंदे का जहन वह वो ये है जो शायद कहीं मेहमान का इंतजार आस कहीं मेहमान का इंतजार आस मतलब कहीं की किस्मत जागती है मेहमान का इंतजार आस कहीं मेहमान का इंतजार आस मतलब कहीं की किस्मत जागती हो तो मेहमान रले थोको सुन वैसे दस ऐसे मैं रात दे वाकया थोड़ी खिदमत दे अर्ज करे ना मेरे इमाम ने रात को रूह हिस्से तकसीम की दस एक हिस्सा असहाब दे नाल गुजारे दे एक हिस्सा भेणी दे नाल जेड़ा हिस्सा अपने असहाब दे नाल गुजारे दे और फरमाया खुतबा दे दस फरमाया जी मैं को असहाब मिले जी मैं कहीं को नहीं मिले कहीं को यानी न कहीं नबी न कहीं इमाम जी मैं को बाबा फास असहाब मिले और जी मैं जी अहल बैत ही कहते तो मेरे मौला ने उन असहाब को खुतबा दिता है और खुतबे के बाद फरमाया ने ये जितने जमा पे थी ने मैं खून के प्यास मैं हुसैन के खून के प्यास तुस वंजना चाहते हो तो वंजो बाद पढ़ने चिराग बुझाए होने जिन्हें रोशन किया ने तो अपने मकाम दूत मौजूद है जिन्हें छोड़ना यू पहले तो बाद आया था तो नहीं चिराग बुझाया ने बहुत सारे गए साहब सादा तुदा रहे इस कौल की तजीफ की नहीं जेडे खरे हैं वो बच्चे बदे हैं जेले वो असहाब बैठे हैं तो मेरे इमाम ने जेले डिठे रहे मेरी मदद करें दें यानी इमामत दे ना ले पूरी नौ डाल घर दे इमामत दे गुस्त हो की इमाम दे ना ले तो मेरे मौला ने उन्हों को भविष्य के बीच अपने मकाम लिखे हैं और एक एक को दसें दे हबीब होता मुस्लिम होता जौन होता सारा को अपने अपने मकान दिखाए ने और उनके बाद फरमाए इम्तिहान इम्तिहान थी पे इमामत की हिमायत का हुसैन की मोहब्बत फरमाए ने यह मकान जड़े दिखाए हैं ये भी थोड़े वल भी इजाजत देने टुर वजो टुर वजो इम्तिहान है इश्क का इम्तिहान है इमाम की मोहब्बत का इम्तिहान है अगर जन्नत के पिछू कोई बैठे रहे ये मकान ही थोड़े टुर वजो बैठे रहे कोई नहीं उठा बस इम्तिहान को थोड़ा औखा किया जाए सख्त किया जाए फिर मैंने अगर एक खौफ ही नहीं जो बैया की बैठे तो किवें मनू फिर मैंने बैया तो उठा के दी वनो वन बैठा नहीं बात इम्तिहान को परचे को थोड़ा औखा किया नहीं इम्तिहान है उन्होंने थोड़ा औखा किया नहीं इम्तिहान को फिर मैंने अगर ये दिल च खौफ होने जो छोड़ के वैसू तो लोग मलामत करे सिन ते आख सिन आप तवल है ते दहरा ता चांद अगर इस मलामत का खौफ ही ने बली में करो ये मेरे बच्चों के बिचों एक एक हाथ नप के इन्हें को नाल ला के टुर वजे कोई पूछे जो क्यों वाल है वे आखे हुसैन के बचड़े बचाते वे रसूल की आल बचाते वे अजर मैं बिस्मिल्लाह करा अल्लाह थोड़ी जिंदगी दराज करे ये फजैल है अजय आप फजैल खड़ा खड़ा कोई पूछे तो आखाए अस रसूल की आल को बचाते वे वाल भी उठा कोई नहीं चुप करके बैठे हैं
इस चुप कुत्ते त्रोड़े हुए उमल बनी लचान देख के मौला भला भला जो है टुर वो टुर वो जो तुस मरी वो तो असं बच वो जवाब जड़े दी ला आरान अल्लाह अल्लाह सब वो नहीं भी ना दिखावे जेरे दे बीच असा हो ते हुसैन न हो अल्लाह सब वो नहीं दिखावे नहीं जेले मौला अब्बास बोले ने अतबिया उठे अतबिया उठे जनाब हबीब का गालिबन बयान है या ज़ुहैर ज़ुहैर उठे अद ज़ारा दचन में नमा तेरे लश्कर जला लेकिन हिक गल में फरमान है जो मेरी ये हिक का जिंदगी खुदा में वो हजार जाना दे रहा हजार जिंदगी दे रहा मैं तेरे तो फिदा थी मार इमामत दे नाल इंज खड़ना पस इमामत दी हिमायत इंज करने पस इम्तिहान दे विच पास थी वड़ी याद तो भी आई बंदा जंदा ना मोहम्मद इब्न बशीर हजरमी करबला दे मैदान दे विच गालिब अल्लाह मुहर्रम दी रात एक इतला मिली है जो तेरा पुत्र मुल्क इराक दी फलानी बॉर्डर दे उते फारस दी बॉर्डर दे उते वाले गिरफ्तार थी गया है और वन जिजिया लेके को छुड़ा वो दौर रابطہ दा दौर नहीं आप बंजना पौंदा एक बंदे दे पीछे आजकल पूरे पाकिस्तान दी लिस्ट हर जात तो मिले वाली केड़ा बंदा किथे कह रहे हर मुल्क दे निजाम है उसे ले निजाम कोई नहीं अगर उन्हें वंजन तो पहले बही जाए कि लगा वंजे तो उनको बोलना मुश्किल पोतर तेरा तो कैद थी कि पर कैद ना जवाने हैं तो कोई पीछे न वंजे तो किस्मत तेरी हाथ ही है मजलूम करबला से है और मजलूम करबला देखो जो कुछ मौजूद है इन्हें सामने रखा ने फरमाने ने चा वन फिदिया दे अपना पोतर छुड़ा इमाम क्या कहे जंगल चीर के नखा वन जो बतूल चन को छोड़ के मैं अपने पुत्र को छुड़ाव मरद तो मर वे फिट द तो फिट वे गल गल नहीं छोड़ा मजलूम कर बला ऐसे मेरा दिल चाहता है मैं हुक्म दिता ने विराज के मसायब सुनवा वे मैं किस दामी दी रात दे बाकी आ तू सा सुने हो बात जेड़े नहीं सुने मेरा दिल है जेड़े नहीं सुने ओही मोमना दे कन्ना तक पहुंच वजन मौला दे ओ अंसार जितने भी नाल जमा हन ओ हन जेड़े मुखलिस हन जेड़े ए जे इम्तिहान ही पास कर रहे जन्नत ही मिलदी पई है मलामत कोई बचले पे ते वाकी हुसैन को ने छोड़ा इना दे रलणी अजीब है हिकु मजलूम करबला दा जले पैगाम मिले रोटी बेटा खांदा निवाला हाथी जस उठई निवाला रुक गई रख के लगाए गरीब की खिदमत बै फातवान मिला कूफे दे विच हबीब को फातवान मिले जी टुरे ना जी जी अजरो ए मेरे खून दे प्यासे टुर वंजो ओ कीवे टुरे ना एडे बावफा एले जनाब हबीब कूफे दे विच खत मिले इमाम दा खत ई टूटरे बंदा दे ना आई ओ खत जे ते बजे मुस्लिम इब्ने औस जते घर दो बजे उने घर दो ओ को इत्तला दे लिटे सो गली दे विच आंदा पिए उंदे हाथ च मेहंदी हाथ च कपड़े पुछदे किन पिया वेने आदे हमाम वेने उस वे घर इतना इंतजाम नहीं होता हर घर खूह हो गया हमाम वहना और दाढ़ी को खिजाब करें दाढ़ी को खिजाब करें दाढ़ी को रंग करें ना हबीब अदे छोड़ इस रंग क्यों अदे आ तेरी दाढ़ी ते और रंग करू जो क्यामत तक लासी नहीं अदे के भी याद है अदे खाते ही करबला जहरा चन करबला दे आया बैठे उस सदे का पे
ਸਾਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਛੋੜ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਮੇ ਕਰਬਲਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਇਹ ਮੋਖੀ ਰਾਤ ਹੈ ਇਹ ਬੈਦ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਤਵੀਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਇਹ ਰਿਵਾਇਤ ਇਹ ਸਾਲ ਜਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਉਸਤਾਦ ਕੋਲ ਸੁਣੀ ਬੀਬੀ ਸਕੀਨਾ ਬਿੰਤੁਲ ਹੁਸੈਨ ਬੀਬੀ ਅਦੀ ਦਾਨੋ ਦੀ ਰਾਤ ਮੈਂ ਕੋ ਪਿਆਸ ਮਜਬੂਰ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਕੋ ਮਜਬੂਰ ਹੋਈ ਮੈਂ ਖੈਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਤੋਂ ਪਾਣੀ ਮਤਾਂ ਮਿਲ ਪੈਂਦਾ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀ ਪਿਆਸ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਨ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਫੁੱਫੀ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਖੈਮੇ ਤੋਂ ਗਈ ਹਾਂ ਫੁੱਫੀ ਕੋਲ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣੀ ਦਿਲ ਖੈਮੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਤਾਂ ਡਿੱਠਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਰੁਬਾਬ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਕੋ ਝੋਲੀ ਪਾਈ ਬੈਠੀ ਹੈ ਤੇ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਖੈਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਬੈਠੀ ਹੈ ਆਦੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਕਿਤਵਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਖੀਰ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਅਦੀ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਵੱਲ ਪਈਆਂ ਮੈਂ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਅਜਰੋ ਕਮਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਅਜਰੋ ਕਮਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਖੈਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਜੋਗਾ ਪਾਣੀ ਕੋਣੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਕੋਲ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਜੋਗਾ ਪਾਣੀ ਕੋਣੀ ਨਹੀਂ ਜੋਗਾ ਪਾਣੀ ਕਿੱਥੋਂ ਮੈਂ ਕਿ ਸਕੀਨਾ ਸਬਰ ਕਰ ਬਸ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮੁਕਾਮਾ ਤੋਂ ਮੰਜ਼ਿਲ ਦੇ ਨੇੜੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰ ਜਿਹੜੇ ਖੈਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਜੋਗਾ ਪਾਣੀ ਕੋਣੀ ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ ਜੋਗਾ ਪਾਣੀ ਕਿੱਥੋਂ ਕਈ ਬੰਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਥੀ ਕਿ ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਇਬਾਦਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਲੇ ਕਰੋ ਰੋਵਣ ਨਾ ਆਵੇ ਕੂਕਾਂ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਨਹੀਂ ਸਵਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਵਾਸ ਵਿੱਚ ਹੈ ਹਾਂਜ ਤੇਰੇ ਵਾਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਤਵੱਜੋ ਕਰ ਨਸੀਬ ਜੋ ਹੈ ਆ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਹਾਂ ਛੀਆਂ ਮਹੀਨਾਂ ਦਾ ਬਾਅਦ ਪਾਣੀ ਕਿਤਨਾ ਪੀਂਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਦੱਸੋ ਪਾਣੀ ਕਿਤਨਾ ਪੀਂਦਾ ਹੈ ਮਾਵਾਂ ਜਿਹੜੇ ਗਿਲਾਸ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀ ਲੈਂਦੀਆਂ ਚਾਰ ਅੰਗਲੀ ਪਾਣੀ ਦੇ ਬੁੜੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਚੰਦ ਕਤਰੇ ਠਾਣੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਲੱਭਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਿਆਸ ਮੁੱਕ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਥਾਏ ਇਸ ਘਰ ਜੋਗਾ ਪਾਣੀ ਕੋਣੀ ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ ਜੋਗਾ ਪਾਣੀ ਕਿੱਥੋਂ ਪੀਂਦੀ ਇਮਾਮ ਸੱਜਾਦ ਫਰਮਾਨੇ ਨੇ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਦੀ ਰਾਤ ਮੈਂ ਬਿਸਤਰ ਬਿਮਾਰੀ ਤੇ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਮੇਰੇ ਸਿਰਾਂ ਤੋਂ ਬੈਠੀ ਆਈ ਮੇਰੀ ਤੀਮਾਰਦਾਰੀ ਬੈਠੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਖੈਮਾ ਆਈ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਆਪਣੇ ਖੈਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਆਈ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਇੱਕ ਗੁਲਾਮ ਬੈਠਾ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਜੌਨ ਜਾਂ ਜਨਾਬ ਅਬੂਜ਼ਰ ਦੇ ਹਬਸ਼ੀ ਗੁਲਾਮ ਆਈ ਉਹ ਬਾਬੇ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਤੇਜ਼ ਬੈਠਾ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਉਹ ਖੈਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੇਰ ਬੈਠਾ ਪੜਦਾ ਐ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਅਫਸੋਸ ਤੇਰੀ ਦੋਸਤੀ 'ਤੇ ਅਫਸੋਸ ਤੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਲ ਵਫਾ ਕੀਤੀ ਤੈਂ ਕਿਹੜੇ ਜੀਂਦੇ ਨਾਲ ਵਫਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਹੀ ਵਕਤ ਆ ਗਏ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਮਨਜ਼ਾਲੀ ਨੇੜੇ ਆ ਲੱਗੀ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਕੌਣ ਕਰੇਂਦਾ ਬੈਠੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਔਰ ਖੈਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ ਇਮਾਮ ਸੱਜਾਦ ਔਰ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਇਮਾਮ ਸੱਜਾਦ ਫਰਮਾਨ ਮੈਂ ਮਾਰਦਾ ਮੈਂ ਸਬਰ ਕੀਤੀ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕੀਤੀ ਵੀ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਇਹ ਗਾਲੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਠੀਏ ਬੀਬੀ ਦੀ ਰਿਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਬੋਸੇ ਵੈਂਦੀ ਜਿੰਦੀ ਆਈ ਉਹ ਖੈਮੇ 'ਚ ਕਹੀਏ ਜਿੱਦਾਂ ਬਿਰਾ ਬੈਠਾ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਵੱਲ ਆਖ ਨਾ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੱਲ ਆਖ ਨਾ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਜਿੱਥਾਂ ਨਾਨਾ ਨਰੀਆ ਜਿੱਥਾਂ ਬਾਬਾ ਨਰੀਆ ਜਿੱਥਾਂ ਹਸਨ ਨਰੀਆ ਉੱਥੇ ਕਹੀਂ ਰਹੇ ਵੰਜਣੇ ਉੱਥੇ ਕਹੀਂ ਰਹੇ ਵੰਜਣੇ ਸਾਡਾ ਵਕਤ ਨੇੜੇ ਆ ਗਏ ਮੌਤ ਦੇ ਕੋਲ ਫਰਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੀਬੀ ਅਤੇ ਹੁਸੈਨ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਾਂ ਤੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਕਿਵੇਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਾਂ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਤਸਲੀਆਂ ਦੇ ਬੀਬੀ ਰੋਂਦੀ ਏ ਰਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਅੱਖੀਂ ਵਸ ਪਈਆਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਭੈਣ ਰੋਂਦੀ ਏ ਉਹਨੂੰ ਬੇਰਾ ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਰੋਂਦੀਆਂ ਜੋ ਰਿਵਾਇਤ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੀਬੀ ਕੋ ਵਸ਼ ਆ ਗਈ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਤਲੀਆਂ ਮਲੀਆਂ ਬੇਰਾ ਬੀਬੀ ਉੱਠੀਏ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਸਬਰ ਬੈਠਾ ਨਹੀਂ ਵਹਿੰਦੇ ਜ਼ੈਨਬ ਤੂੰ ਸਬਰ ਨਾ ਕਰੇ ਸੈਂ ਇਹਨਾਂ ਯਤੀਮਾਂ ਦਾ ਕਿਆ ਬਣ ਜਿਹੜੇ ਤੂੰ ਸਬਰ ਨਾ ਕਰੇ ਸੈਂ ਉਹਨਾਂ ਮਸੂਰਾਂ ਦਾ ਕਿਆ ਬਣ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਰਿਆਸ ਤੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਬਰ ਦੀ ਵੇ ਦਰਿਆ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਕੋ ਬੀਬੀ ਆਪਣੇ ਖੈਮੇ ਤੋਂ ਟੁਰ ਗਈ ਹੈ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਗਰੀਬ ਰਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਇਸਤਗਫਾਰ ਇਸ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਇਸ ਗੁਜ਼ਰੇ ਦਰੀ
यारा तक कोई वेला मेरे इमाम बैठे आन या बैठी जा ते अख लग गई है थोड़ी देर दे बाद अख खुलिए पढ़ते बैठे आन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन असहाब जमा थी गैन पुत्र जमा थी गैन आदन कल मैं इस पर जा क्यों बैठे पढ़ दे वे गरीब आदम एक ख्वाब डिठे आलम ख्वाब च क्या दे दा मौ सारे कुत्ते ने जड़े मैं दे उते हमले वदे करे ने मैं दे बतन दा गोश्त अज रोको बनला मैं बिस्मिल्लाह कर अज रोको बनला हाकी में बनदा मौ सारे कुत्ते ने जड़े मैं दे उते हमले वदे करे ने एक डब्बे रंग दा कुत्ता है जड़ा सारा तू वद वद के हमले वदा करे ने जी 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 बिस्मिल्लाह कर अल्लाह तेरी इबादत कबूल फरमावे इवें हक बनदा है या नसीब किस्मत जी बिस्मिल्लाह करा किस्मत या नसीब कितने लोग हैं जड़े पिछले साल ही महफिल दी ज़ीनत है अल्लाह जाने केड़े मोड़ ते मुक वजणे कंजूसी लग्यार जेड़ा मजले से हुसैन जरोन है तेरी आवाज हुसैन सुनदे तेरी आवाज बतूल सुन दिए अपनी आवाज बुलंद की थी कर जेले मजले से हुसैन जरोन है तेरी आवाज बीबी सुजान गिंदी है जेले ओखे लैया रोण दी आवाज बुलंद थई मौत दे वे लैया आवाज बुलंद थई बीबी आखसी कुनरुआ मैंने हुसैन दा जी मैं बिस्मिल्लाह करा जी बिस्मिल्लाह करा अल्लाह तेरी इबादत कबूल फरमावे गरीब आदम आलम ख्वाब च निठाए बहुत सारे कुत्ते जड़े मेरे उते हमले पे करे ने एक डब्बे रंग दा कुत्ता है जड़ा सारा तू वद वद के हमले वदा करे ने ए गरीब दा ख्वाब वेले सच्चा थी है जले गरीब जख्म तू चूर थी के पेशानी दे बार जमीन दे झड़ गए यो डब्बे रंग दा कुत्ता करीब आया है ई गरीब करबला को सीधा कीता है लावले में पढ़सा की में मैं इशारा करे ना जेड़ा समझ गया जे न समझाऊं दा अपना नसीब करबला दा गरीब सुत्ता होया पैसा ई कमीने ने गरीब को सीधा कीता है की में सीधा कीता हाथ निसी लाया गरीब सीधा हो अल्लाह तेरी इबादत कबूल करे ओ खाला मेरी जुबान को जुरत दे जवाना दी जिंदगी दराज करे जड़े माता बैठे करे दिल कह दुख च न रो ई कमीने गरीब को सीधा की दे हुण शरीयत मसला है कोई बंदा मरदा पियो वे रूह परवाज पिया करी दो वे मौत नजदीक दा टाइम होवे उंदे सीने ते बार न देओ बस लगदे उंदे घर बान ते पटाणी खोर छोड़ो साल मिल सी
ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਨਾਲ ਤਲਕ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਮਝਾਉਣ ਨਾਲ ਤਲਕ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਹੈਵਾਨ ਕੋਈ ਪਾਸੂ ਜ਼ਬਾਹ ਕਰੋ, ਇਹ ਪਾਸਾ ਨਰਮ ਹੈ। ਉਹ ਚਾਰ ਰੱਗਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਜ਼ਾਮੇ ਨੇ, ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਹੀ ਪਾਸੂ ਕੱਢੀ ਲੈਣੀਆਂ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਇਹਦੇ ਪਾਸੇ ਡਿੱਠਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਖਾਬ ਸੱਚਾ ਥੀ ਗਏ, ਅਦੇ ਤੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਖਾਬ ਸੱਚਾ ਥੀ ਹੈ। ਤਵਤ ਹੁਸੈਨ ਤਿਆਰ ਥੀ ਵਨ ਇਹ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਤੋਂ ਉਲਟਾ ਕੀਤਾ।